हेलो दोस्तों, मैं हूं सुनील साहू। इस डीजे व्लॉग में आप सभी का स्वागत है। कल के बुकिंग के लिए हम लोग डीजे लोडिंग कर रहे हैं, तो आप सभी इस लोडिंग में बने रहें। हम लोग अभी डीजे एंगल फिट कर रहे हैं। डीजे एंगल फिट हो जाने के बाद जो है बेस को लोडिंग करेंगे। उसके बाद आप इस बार कुछ हमारा कंसोल जो है चेंज रहेगा, पिछली तरह नहीं रहेगा। ये हमारा सिंगल बेस देव ऑडियो ब्लू जारी है। 8 हमारे पास सिंगल बेस। ये पहला बेस शुरू आने वाला है हृदय। ये दूसरा बेस जारी है। ब्लू देव ऑडियो। ये मोदी ठेकली अभी नहीं होते, बंद कर दे। हट हृदय आगू ले रे, सही धरे करो तोड़। चौथा अरे ये अभी 4 बेस चला गया है। अभी 4 बेस अभी बचा है। अभी 8वां जाएगा, जारी में है। ये क्या रहा है? कहाँ जा रहा है? नया और वीडियो बना के फेंकेला, फिर उसमें डाल भाई लगी देखबे। 8 बेस अभी कर दे करा चलाए देना पड़ा यार। जा चप्पल चला ये जायफल नया आ गया है, अभी से जल्दी नहीं रोक दे। जायफल है खर्चा देखते का के हुई ले बुला मास पे दे बता दे भाई के 4 लीटर देती बार हरा है खड़े हैं इसमें लगो नहीं लोग पूरी सामने बना रखो रे। ये ज्यादा बड़े है ना, बड़े और वजन की हेर के बेस लगा, सांस लेती फेंका ही नहीं। बहुत लगाते थे मन हेर हेर देखो मजाक बात सारा कपड़ा के ना अनबॉक्सिंग करे थे। नीचे करके बता दे न्यू मास पेट अनबॉक्सिंग किया जाए है। क्या बोलूं अभी न्यू चलना हुई 3 में 3 में जाने नहीं लगे थे आना दूसरा बॉक्स है ना सुने। ये 7वां बेस मेरे उठाने रोज करके पिछलो जगह का पेट पे पिछलो रख उठा लेती बार नंबर अरे के मत करे कमेंट में की गाय की बार मतलब पहली ज्यादा ताकत मत दिखाओ ना, सब बस मैं कमाल नहीं 12 राज आप तो उठा ला जहां ना चला बाबू को साथ से कहां से रे 8 होना नहीं जाए। बेस लोडिंग हो जाने के बाद कुछ इस तरह का हम लोगों का सेटअप दिखाई दे रहा है। हो गया कंप्लीट। फिर इसके बाद हम लोग टॉप को जो है लोडिंग करेंगे। देखना थोड़ा रवि है भाग के थे नहीं ना हां रवि पीछे का
4 डालू बराबर रहना चाहिए। मार दे खोलू ला ए भाग भाग वो देख तो के है कवर नो है मोर आईफोन है कल जाना था चार करना का चाह रहे हो वीडियो बना था शुरू से लेकर लास्ट तक खड़ा हूँ इसने तो का साबित करना चाहत हर मोमेंट है होते कैद होते नहीं बना था ज़्यादा टाइम ले मत मनोज ये तीसरा टॉप दूसरा टॉप चल रहा है अभी ऊपर। अरे तय कहाँ में पहुँच ओ भाई साहब एक इधर ही नहीं ठीक है क्या बना था लेकिन कैमरे में ना भैया है पूरा झूम कर दीजिए। पागल हो गए आप देखने हैं देख हेलो जय राम गा भारी दिन बाद याद करेगा। सारा ढूंढा दे दी तोर मोबाइले नहीं हो भाई कुछ नहीं हो देखे दी गाय हो गई दे मोबाइल धर चला भाई मैं डीजे वायरिंग जाना था लो बेस का टाइम कर मास्क पेट नहीं रखा भैया अभी नेंगर नहीं बंधाए मास्क पेट रखा है। रोबोट हो रहे ये रे स्मिथ कैसी देख पूरा एचपी लगा है इधर इधर एचपी है पूरा। अभी अमित साहब द्वारा लाइट का कनेक्शन किया जा रहा है। देने में कौन हाथ लगा वो देखा ऊपर में तुम्हें डब लोडिंग हो जाने के बाद कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। अभी नाइट में हम लोग साउंड टेस्टिंग करेंगे तो आप सभी वीडियो में बने रहे। मन
हमारे सीटा बुकिंग में जाने के लिए अब तैयार हो गए हैं। नहीं रे तुम्हाला आने कपड़े नहीं मिले। वचन भरवाइले सौगंध करवाइले हमारे नदी मैया वचन भरवाइले गैयन की खवैले चाहे बछड़न की खवैले और आगे